ये नया कैपेसिटर है। ये कुछ पुराना मतलब रनिंग कैपेसिटर लेकिन पुराना है, और ये एकदम डेड कैपेसिटर है। दोस्तों मैं दिखाता हूँ इसमें आपको कैसे चेक करना है, कौन सा कैपेसिटर अच्छा होता है, कौन सा ख़राब होता है। ये सबसे पहले हम जो डेड कैपेसिटर को देखते हैं, इसको हम चार्ज कर रहे हैं। चार्ज करने के बाद देखिए ये कुछ चार्ज का इसमें कुछ असर नहीं दिखाई दे रहा है, तो ये डेड है, कुछ समझ में नहीं आएगा। ये कुछ रनिंग कैपेसिटर है, बट थोड़ा सा फैन स्लो हो गया था, तो इसका मैं कैसे मालूम चलेगा कि कैपेसिटर अच्छा है या ख़राब है। तो देखिए ये देखिए चार्ज हो रहा है, लेकिन जब इसको हम टेस्ट करेंगे तो उतना तो शॉर्ट अच्छा तरीके से नहीं हुआ, ज़्यादा आवाज़ नहीं आया। और ये जो नया बिल्कुल ही नया कैपेसिटर है जो अभी तक इस्तेमाल नहीं हुआ है, और ये फ़ैन के लिए बहुत ही अच्छा है, तो इसको हम चार्ज करके देखते हैं ये कैसा साउंड देता है। ये देखिए ये चार्ज ले रहा है अच्छी तरह से, और इसको देखिए प्रेस करके देखिए, इसका मतलब ये